मोस्ट वेलकम फ्रेंड्स। तो आज दूसरा दिन है UPSSC जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग का और सेकेंड शिफ्ट का ये वीडियो है। 24 जून की टाइपिंग का सेकेंड शिफ्ट का वीडियो है। इसमें हम सभी इम्पोर्टेंट बातों को यहाँ कवर करेंगे और साथ ही आपको बताएंगे कि यहाँ पे किस हिसाब का पैटर्न पूछा जा रहा है एग्ज़ाम में और कौन से लोग यहाँ पे क्वालिफाई हो जा रहे हैं। तो ये सभी बातें यहाँ पे ध्यान में रखते हुए हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। तो बिना देर किए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अंत तक देखिए, जिससे आपको सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिल सकें। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा जो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ़ स्टूडेंट कितने प्रतिभागी बने हैं। आज 192 यहाँ पे टोटल यहाँ पे स्टूडेंट ने अटेम्प्ट दिया है और इसमें फ़ेल होने की अगर बात करें तो 28 स्टूडेंट फेल हो गए हैं। और इसमें हिंदी में टोटल आपको बता दें तो 8 स्टूडेंट हिंदी में फ़ेल हो गए हैं, 20 इंग्लिश में फ़ेल हुए हैं। तो क्या प्रॉब्लम रही है, कैसे ये लोग फेल हुए, पूरा यहाँ पे देखेंगे और वो गलती आप लोग ना करें। इसलिए क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट अगर हमारे वीडियो देखने के बाद भी अगर फेल हो जाएंगे तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि हम वीडियो में सभी जानकारियाँ कवर करते हैं। उन चीज़ों को अगर ध्यान में रखते हुए आप टाइपिंग देंगे तो 100% आप पास हो जाएंगे, कोई फेल नहीं कर सकता आपको। तो वीडियो थोड़ा लंबा ज़रूर होगा, 5-6 मिनट का होगा, मगर यहाँ पे हम पूरी जानकारी आपको दिखाएंगे और बताएंगे। यहाँ पे एक महारथी की बात मैंने की है, उनके बारे में भी बताएंगे। एक अजीब महारथी थे, तो मैं क्या बताऊँ उनको। अभी जब एग्ज़ाम शुरू होने वाला था उससे पहले बहुत बड़ी बड़ी मतलब कि बातें कर रहे थे और लैपटॉप बैग में रख के लाए थे, कीबोर्ड वगैरह तब लाए थे। हालांकि उनको टाइप करने का कहीं टाइम जगह नहीं मिली, नहीं तो टाइप भी करते। सेकंड मीटिंग में था उनका और वो लेकर आए लैपटॉप और कीबोर्ड और बातें कर रहे थे कि हमारी टाइपिंग निकल जाएगी आराम से, 35-40 आराम से आती है हमारी हिंदी इंग्लिश में, निकल जाएगी। और उन्होंने क्या और कॉन्फिडेंट हो के उन्होंने हिंदी में ही ये 24 वर्ड पर मिनट के ही वहाँ पे स्पीड इन्होंने गेन की। अब बताइए कैसे इन्होंने और कॉन्फिडेंट इनको ले गया। आप और कॉन्फिडेंट ना हो और आराम से टाइपिंग करें। इनसे मैंने बात की बाद में, तो बहुत उदास थे, तो मैंने दिलासा भी दिया कि अगली वैकेंसी आएगी, कोई दिक्कत नहीं, तो उसमें आप कर लीजिएगा, कोई ऐसी बात नहीं है। होता है कभी कभी और कॉन्फिडेंट में हो जाता है, तो ये सबके साथ होता है, कोई इनसे ही नहीं। मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूँगा, हालांकि अच्छा आदमी था, अच्छे लोग थे और बात में मैंने की उनसे तो अच्छा एक्सपीरियंस मिला, नॉलेज भी अच्छा है उनकी। जो है उनकी 80 नंबर लगभग बन रही है उनकी कट ऑफ। अगर बात करें केवल टाइपिंग की वजह से वो मार्क खा गए, तो ये बहुत ही बुरा हुआ उनके साथ। मगर मैं चाहता हूँ कि आप लोगों के साथ ऐसा ना हो, इसीलिए मैं वीडियो रोज़ लाता हूँ और आपको उसका रिव्यू देता हूँ। और मैं यहाँ पे अब बताने वाला हूँ कि हिंदी और इंग्लिश का मैटर कैसा है था। मॉडर्न लेवल का इंग्लिश का मैटर था और हिंदी का ईजी लेवल का मैटर यहाँ पे देखने को मिला था। 4-5 वर्ड को अगर छोड़ दिया जाए तो हिंदी में सभी वर्ड अच्छे थे। टाइपिंग वाला वर्ड जो है ये थोड़ा बड़ा है, ऐसे ही 4-5 वर्ड थे लगभग इसके एवरेज में। बाकी आप देख सकते हैं कि नॉर्मल सभी जो हैं वहाँ पे पूछे गए हैं वर्ड, जैसे जून की, इनसे मिलिए, या इस तरह के पूछे गए हैं। तो कोई बड़ी मतलब कि शिफ्ट का उपयोग भी कम करने को पड़ा है। कुर्ती दो और जो है अगर बात करें मंगल में इंस्क्रिप्ट में तो सबके लिए सेम है। और इंग्लिश की अगर बात करें तो इंग्लिश में 4 से 5 वर्ड यहाँ पे मिल गए हैं, थोड़ा लंबे और ज़्यादा लंबे नहीं हैं, 12 से 13-15 डिजिट तक के हैं। तो अगर जो आप उसको स्किप करना चाहें कर सकते हैं, मगर चाहें तो उसको टाइप भी कर सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, ठीक है। तो आराम से अगर टाइपिंग करते हैं तो आप 100% श्योर हो जाएंगे। और एक लोग का कीबोर्ड गिर गया, वो इतनी स्पीड में कर रहे थे कि कीबोर्ड उनका गिर गया, मतलब कि वो मेज़ पे रखे हुए थे और अचानक पता नहीं क्या हुआ, उनका कीबोर्ड नीचे गिर गया। और उन्होंने हिंदी में ये गलती हुई थी उनसे
और मगर उन्होंने तुरंत उठाया कीबोर्ड, लगभग 5-6 सेकंड उनका लगा होगा और तुरंत उन्होंने टाइपिंग फिर से शुरू कर दी। तो उन्होंने टाइपिंग निकाल ली आराम से। तो थोड़ा ध्यान रखते हुए टाइपिंग कीजिएगा आराम से, कंट्रोल की नहीं दबानी है, कीबोर्ड नहीं हिलना चाहिए, ये सब चीज़ें ध्यान रखिएगा तो आराम से टाइपिंग निकल जाएगी। तो जो ये महारथी के बारे में मैंने बताया, इनके जैसा नहीं बनना है आपको। आपको नॉर्मल जाना है, किसी से ज़्यादा बात नहीं करनी है और बड़ी बड़ी बातें कतई नहीं करनी है। ये बातें ध्यान रखिएगा। हाँ, मुझे आशा है कि आपको हमारे वीडियोज़ पसंद आ रहे हैं, तो लाइक करना ना भूलें और लोगों को शेयर करें, जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिले। ठीक है, तो मिलते हैं। और हाँ, आप लोग कमेंट करना ना भूलें, कमेंट करें अपनी टाइपिंग डेट। ठीक है, धन्यवाद।